दोस्तों नमस्कार, मैं जीके सैनी आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल टारगेट ओनली जीके में स्वागत है। आज हम देखेंगे राजस्थान पुलिस का ब भाग और दिल्ली पुलिस, एसएससी, भारतीय रेलवे और सभी एग्जाम्स के लिए महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। आइए शुरुआत करते हैं आज की कुछ क्वेश्चंस की। लौंग किससे प्राप्त होता है? पुष्प कली से लौंग प्राप्त होता है और सबसे ज़्यादा मसाले वो केरल के अंदर उत्पादन होते हैं। अगला सवाल देखिए, सबसे प्राचीन वेद कौन से हैं? ऋग्वेद है। आपको बताना है वेदों की संख्या कुल कितनी है, आपको हमें कमेंट के जरिए बताना। टी शब्द किस खेल से संबंधित है? गोल्फ से संबंधित है। टी शब्द किससे? गोल्फ से संबंधित है। अगला सवाल देखिए, ग्रामीण विकास संस्थान यानी RDI कहाँ पर स्थित है? यानी इसका मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? हैदराबाद है। हैदराबाद और सिकंदराबाद दो भारत के जुड़वा शहर है और दोनों को हुसैन सागर झील अलग करती है। हैदराबाद और सिकंदराबाद को अलग करने वाली झील हुसैन सागर झील। आइए देखते हैं अगला सवाल, चीन में लाल क्रांति कब हुई थी? 1949 के अंदर हुई थी। आपको बताना है चीन की राजधानी क्या है। अगला सवाल देखिए, गुलाम वंश की स्थापना किसने की? कुतुबुद्दीन ऐबक ने की थी। गोरी का गुलाम था कुतुबुद्दीन ऐबक और गोरी ने भारत के ऊपर जो युद्ध किए थे 1191 और 1192 के अंदर, बहुत ही तराइन के युद्ध थे। पृथ्वीराज चौहान तृतीय और गोरी के मध्य हुआ था। उसके बाद में गुलाम वंश की नींव रखी गई थी। अगला सवाल देखिए, सांची का स्तूप किसने बनाया था? अशोक ने बनाया था। ये कहाँ पर स्थित है? मध्य प्रदेश। एमपी बोले तो मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल। आइए देखते हैं अगला सवाल, सबसे बड़ा बाघ अभ्यारण्य कहाँ है? सबसे बड़ा बाघ अभ्यारण्य कहाँ पर स्थित है? उत्तराखंड। आपको बताना है उत्तराखंड की राजधानी क्या है, हमारे कमेंट के जरिए जरूर बताना है। अगला सवाल देखिए, सरदार सरोवर परियोजना किस राज्य की है? गुजरात की। ऐसे बोले तो सरदार परियोजना मुख्य रूप से मध्य प्रदेश, गुजरात, महाराष्ट्र और राजस्थान की संयुक्त परियोजना है। लिखते ही सरदार सरोवर परियोजना है मुख्य रूप से जिला आएगा गुजरात जिला आएगा। यह नर्मदा नदी के ऊपर स्थित है। गुजरात की राजधानी गांधीनगर है। आइए देखते हैं अगला सवाल, दक्षिण भारत का संतरी किस राज्य को कहा जाता है? तमिलनाडु को कहा जाता है। दोस्तों आपको बताना है तमिलनाडु की राजधानी क्या है। आइए, ये हमारा वीडियो है भाग नंबर 5। आप इसे जरूर देखें, शेयर करें, लाइक करें। हम एक और वीडियो के साथ फिर हाजिर होंगे। ये दिल्ली पुलिस और राजस्थान पुलिस के लिए भाग नंबर 2 के लिए छोटा सा डेली के 10 क्वेश्चन से एक और वीडियो के साथ फिर से हाजिर होंगे। और अब एक साइंस का वीडियो भी हम अपडेट करेंगे, आप उसे भी जरूर देखिए। रीड के लिए साइंस होगी और आपके लिए भी राजस्थान पुलिस और दिल्ली पुलिस के लिए महत्वपूर्ण पार्ट होगा। एक और वीडियो के साथ फिर हाजिर होंगे, तब तक नमस्कार।